ये छोटा ट्रैक्टर है 5105 जॉन डियर 40 HP 4 व्हील ड्राइव सर्विस में आया है। दलपत जी हमारा सर्विस कर रहे हैं। ऑयल फिल्टर खोल दिया है, ये वाला पहले सर्विस में ऑयल फिल्टर खोल दिया है। उस तरफ डीजल फिल्टर खोल रहे हैं। ये दोनों डीजल फिल्टर निकाल दिए हैं और एयर फिल्टर भी क्लीन कर दिया। कूलेंट भी लेवल में है। 5105 4 व्हील ड्राइव 100 घंटे वाली सर्विस है, पहली वाली। इसमें लगभग 3500 रुपये जैसी कॉस्ट आती है पहली सर्विस में।